अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? तो दोस्तों देखें, मैं गली से गुज़र रहा था तो मुझे वहाँ पे चीक मिला। तो मुझे इसकी नज़र पड़ी तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़ख्मी था। मैं इसको लाया घर। देखें, इसकी बहुत ज़्यादा बुरी हालत है। तो मैंने इसको रुई में रखा। ये देखें, फिर मैंने इसको काफ़ी अच्छे तरीके से काफ़ी देर तक सेट किया ताकि इसको गर्माई मिले, फुल ये ठीक हो जाए। फिर मैं इसको ढक दिया। फिर मैं थोड़ी देर बाद आया, मैंने इसका ढक्कन उठाया, देखा तो ये काफ़ी बेहतर था। फिर मैंने इसको पानी पिलाया। पानी पिलाने के बाद मैंने इसको दोबारा इसके घर में रखा। इसको पायोडीन से साफ़ किया, इसके ज़ख़म था, इसको बिल्ली ने मेरे ख्याल से हमला किया था। फिर इसको दोबारा ढक दिया। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।